जी अस्सलाम वालेकुम guys. So guys, this is the mosque in near my residence. I don't know this place, but this is the halal food and this is the mosque. And the road is look like this. अस्सलाम वालेकुम गाइस. तो गाइस मैं अपनी गाड़ी का काम करवा रहा हूँ. गाड़ी जो है उसका दरवाज़ा बम्प हो गया था, जिसकी वजह से थोड़ी प्रॉब्लम हो गई. तो अब ये 4000 पैसे में डील किया. अब ये दरवाज़ा खोलेगा, उसके बाद मैं आपको दिखाता हूँ कि गाड़ी का मसला क्या हुआ है. ये गाड़ी नहीं है. और ये सामने मस्जिद अल अख्धार, मस्जिद अल अख्धार. तो ये लोकेशन है. मैं दौड़ को दे रहा है, मत कम है. तो ये भाई लोग दरवाजे का ये मसला है. ये चीज़ इसको ठीक करवाने के लिए मैं यहाँ पे आया. ये जनाब वर्कशॉप मस्जिद के सामने है, तो चूँकि मस्जिद के सामने है इसलिए मैंने डील कर ली. 4000 पैसे. अस्सलाम वालेकुम अहमद. अस्सलाम वालेकुम. जन्नत इज स्लीपिंग. तो अभी ये गाड़ी ठीक करवा लेते हैं, उसके बाद चलते हैं. 3 घंटे का टाइम बोला कोई जाने को. 3 घंटे लगेंगे. देखते हैं क्या करता है. 3 घंटे. देखो भाई लोग ऐसे खुल रहा है दरवाज़ा. टेंट लगाना आसान है, उसको निकलवाना मुश्किल है. Dent. It's really difficult job. I thought it's easy. So guys, I am going to show you what is the condition right now. So भाई लोग ये कंडीशन है. ये जनाब डेंट निकला है बाहर, माशाल्लाह वेरी गुड. इसके बाद होना है पेंट. तो डेंट की कंडीशन बेहतर हो गई. ऊपर से ठोका तो वो निकल आया बाहर. वाह, ये होता है भाई लोग एक्सपीरियंस. ये लोग इसको करने लगे हैं बंद. ये देखो जी, ये चीज़. जी अस्सलाम वालेकुम गाइस. सो गाइस आई एम हियर doing some work to my car. My wife is there. Hi, assalamu alaikum. Ahmad, say assalamu alaikum. So here I am going to show you the kuya bonnet, right? Boyet. I kuya bonnet. Wa alaikum assalam. How are you, kuya? Good. So kuya is very funny person. Nice to meet you, kuya. Nice to meet you too. He is the owner of this workshop, guys. I can show you. This is the workshop. Wow. Here it is. And this is the blessed place. You can see this is only in front of the mosque. Here it is, Masjid Al Akhdhar. Look at this, guys. This is the mosque.
Here, this is the road. This is near my residence. I'm praying Friday prayer here when I have no one. So here it is, my car. And this one is auto restoration. Body repair, auto painting, and all kinds of things. This is look like this. There is a dog. Wow. Ahmed, are you happy? Did you get a good sleep? Ahmed was sleeping there. So that's all, guys. So guys, you can see this is the condition right now. Wow, this is what I didn't thought it will be like this. ये भाई लोग हीट दी जा रही है, हीट. Look at this. When are you going to come back? Saturday को या? Saturday. Okay, I'll be expecting you Saturday, okay? Yes, yes. Because so guys, ये क्लीनिंग हो रही है ऐसे पानी के साथ. ये पिछले हफ्ते मैंने करवाया था कलर, इसका ना डेंट निकलवाया था. अब जनाब इस पर ये सूख गया अच्छा इस तरीके से. एक हफ्ते बाद मैं दोबारा आया हूँ. अब ये इसको रगड़ के इस पर कलर करेगा. तो ये कलर है. फाइनल लुक दिखाता हूँ फिर आपको बाद में. सो गाइस, इसको सुखाने के लिए ये जनाब ब्लोअर से गर्म हीट दी जा रही है. ये देखो जी, गर्म हीट. इसके बाद का प्रोसेस फिर दिखाता हूँ. लोग ये जहाँ जहाँ पे थोड़े थोड़े निशान हैं वो भी मैंने फिक्स करवा लिए हैं, तो इसलिए ये चेपियाँ लग रही हैं. सारी चेपियाँ लग जाएंगी. फाइनलाइज लुक दिखाता हूँ आपको. ये भाई लोग फ्यूनरल जा रहा है. फ्यूनरल इस फ्यूनरल गाड़ी में है और इसके प्रोटोकॉल में ये गाड़ी बलून लगे. जितनी बलून वाली जा रही है ना, जैसे ये चिंगसी जा रही है, ये फ्यूनरल के साथ है. ये गाड़ी इधर मिक्सिंग होगी और उसके बाद पेंट होगा. ये देखो भाई.
ये है स्क्रैच पड़ गए थे। हाँ यस कुया कुया जो है मिक्स करेंगे कलर को। सो भाई लोग गाड़ी पे इन्होंने पेपर लगा दिया, अब इसको करेंगे ये पेंट। तो दिखाता हूँ आपको कैसे करते हैं ये पेंट। ये भाई लोग मशीन पेंट की, ये वर्कशॉप है। ये अब कैसे करेंगे ये मुझे नहीं पता, मेरे ख्याल से वो पेंट की बॉटल है, इसमें पेंट भरेंगे। इसमें पेंट भरने के बाद फिर भाई लोग पेंट होगा, तो देखते हैं। ये जी दूसरी बड़ी गाड़ी है, उसकी पेंटिंग चल रही है। इसकी वो मोटर लगी हुई पीछे, वो वाली वहाँ से पाइप आ रहा है। डाला है, बड़ा डाला, टायर देखो इसका। ये भाई लोग हैंडल थोड़ा सा टूट गया, तो उसको जोड़ने का जुगाड़। वाह क्या जुगाड़ है उसको, ये जुगाड़ है। गरम करके उस पर किया है प्लास्टिक, तो उसी पे मेल्ट हो गया, तो ये हैंडल इस तरह जुड़ा है। ज़बरदस्त, क्या बात। अमेजिंग। पूजा ने कहा कि कोई चक्कर नहीं है, 1500 रुपये का हैंडल आता है भाई लोग, टूट जाए तो पैसों का, तो इन्होंने इसी को जोड़ दिया प्लास्टिक को मेल्ट करके। वेरी गुड, सुपर हो गया। स्टार्ट होने लगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हवा मारी जा रही है पर ये पेंट चेक किया जा रहा है। चलो अब ये पेंट हो गया। ये चीज़ ये नज़र आया पेंट।
अप्लाई किया जा रहा था। Refilling. भाई पेंट मार के पानी से इसको क्लीन करना पड़ता। तो देखें जी एक्स्ट्रा जो है कलर वो सारा उतर जाएगा। मेरे ख्याल से बेस कलर है ये, सब पे यही कलर करते हैं। उसके बाद फिर जो कलर करना था वो करते हैं। जैसा कि ये ब्लैक गाड़ी पे हो रहा है तो वो नज़र आ रहा होगा बेस कलर, ऐसा ही बेस कलर वो उधर है, उसके ऊपर अब काला कलर किया हमने। तो हम इधर देखेंगे, ये देखो ये काला कलर बेस कलर के ऊपर हो रहा है। जैसे ये बेस कलर है, अभी ये कोई आके बेस कलर के ऊपर काला कलर कर देगा। इसी तरह इसको क्लीन करते हैं। सो गाइस आफ्टर दिस पेंट दे आर फिलिंग अगेन। चेक, इट्स लुकिंग सो गुड even it is not yet completed, but alhamdulillah I can see it's already good. Thank you Kuya. Great. ट्राई कर रहे हैं। पहले ट्राई किया और अब ये जनाब पेंट हो रहा है। ज़बरदस्त। सेम उधर पहले ड्राई करेंगे, उसके बाद पेंट करेंगे। तो ये जो वो चेपियाँ इन्होंने अगर लगाई हैं ना, उस चेपियों के ऊपर बेस कलर करने के बाद इसको फिर दोबारा धोएंगे रेगमाल से। इसको ये देखें, ये पानी खुशक करके फिर इसको बेस कलर दोबारा मारेंगे, फिर रेगमाल से रगड़ के फिर इसे खुशक करके फिर इस पर वाइट पेंट करेंगे। तो गाइस फाइनली वाइट कलर होने लगा है। ये चेक कर लिया और ये हो गया वाइट कलर, माशाल्लाह।
जैसे ये कलर होगा वीडियो लेंथ बहुत लंबी हो जाएगी, तो इसकी फाइनल लुक दिखाता हूँ बाद में आपको। ये फ्यूनरल आ रहा है भाई, एम्बुलेंस आ गई। ये फोटो लगा हुआ है और ये सारे बलून्स हैं। ये फ्यूनरल है। सो गाइस, एक दफ़ा पेंट करने के बाद देखो जी, उसके बाद दोबारा इसकी रंगाई हो गई, सफाई हो रही है। अभी फिनिशिंग नहीं हुई, लेकिन वन टाइम जो है वो पेंट हो गया और उसकी सफाई हो रही है। उसके बाद फिर ये दोबारा पेंट हो। तो गाइस फाइनल कलरिंग होने लगी है। सेम कलर से पहले जो है उसको ड्राई एयर मारना है ताकि ये ड्राई हो जाए और फिर इसके ऊपर पेंट। भाई लोग फाइनल कोडिंग होने लगी फाइनली। ये मेरे ख्याल से शाइनर है भाई लोग। पता नहीं पेंट है और शाइनर है क्या है, बहरहाल इट्स फाइनल लुक गाइस। बबल आ गया, उसको निकाला। देखा कैसे बबल निकाला, वेरी गुड। अब महसूस भी नहीं हो रहा, ज़बरदस्त। वाइट कलर बहुत ज़्यादा सेंसिटिव कलर है भाई लोग। इसमें हल्का सा भी अगर कोई बबल आ जाए या मट्टी आ जाए पेंट करते हुए तो वो उतारनी पड़ती है, बहुत ज़्यादा सेंसिबल है। हवा तेज़ चल रही है, इस वजह से बीच में डस्ट आ जाती है। They are taking out the rubber, so I think they will paint the door. That is why they are taking out the rubber. Yes, I was right. They will do paint there. So guys, this is the door inside painting. So yeah, I'm making your video. Full video from start to end.
Guys, this is what I was thinking, that they will do color inside. So he has 30 years of experience for doing this work. He said he's already overqualified of it. So guys, here it is, the final look. The door is already being fixed. Alhamdulillah, mashallah. बेहतरीन हो गया. तो गाइस मिलता हूँ अनदर वीडियो में. टिल देन टेक केयर, बाय, अल्लाह हाफिज़.